बिस्मिल्लाह। माशाल्लाह आज हम सही पीर की मंडी के अंदर हैं और बड़े खूबसूरत जानवर आए हुए हैं। अभी हम इनसे पूछते हैं कि इनके जानवर का क्या रेट है। भाई जान क्या रेट है इस दुम्बों का? माशाल्लाह से बड़े प्यारे प्यारे से जानवर हैं, 12-12 हज़ार के हैं। और ये साहब हैं, आप अपना नंबर भी बता दें ताकि आपको लोग कांटेक्ट कर सकें। 0329 चलें जज़ाकल्लाह। ये 12-12 हज़ार के आप कहते हैं ये? माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें आज हम सही पीर की मंडी के अंदर हैं। माशाल्लाह बहुत सारे जानवर आ चुके हैं अभी और भी मज़ीद आ रहे हैं। बकरे हैं, दुम्बे हैं, भेड़ हैं माशाल्लाह से। ये देखें।